अस्सलाम वालेकुम। आज आपको यूनिवर्सटी ऑफ अलबर्टा के एग्रीकल्चरल फार्म की सैर करवाते हैं। वीडियो थोड़ी सी लंबी है लेकिन इसमें बहुत कुछ देखने और सीखने के लिए है। सो स्टिक अराउंड एंड एन्जॉय, वॉच टिल द एंड। इफ़ यू लाइक द कंटेंट दैट आई प्रोड्यूस, अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अपना ख्याल रखिए एंड एन्जॉय द वीडियो। I'm so excited to be on this farm. It's a huge farm that is established by University of Alberta here. And what you see behind me used to be the compost bin there, right there, but it's empty now. I think they're moving it somewhere else. And this is the area that we just cleared and hoed, and we're going to seed this area. You can see a friend of mine in the background. And yeah, we'll put some carrot and beans in there. खुला आसमान और खुली ज़मीन और उस पर उगती हुई नबातात देख के इंसान की रूह ताज़ा तर हो जाती है, तमाम परेशानियां भूल जाती हैं। ये वीडियो उन दिनों की बनाई हुई है जब अम्मी अब्बू का इंतकाल हुआ। विदिन 10 डेज़ दोनों चले गए हमें छोड़ के, और मैं यहाँ पे कनाडा में थी। और मैंने अपने ग्रीफ़ को कैसे हैंडल किया, बस यही था कि वीकली ये मैं जाके और मिट्टी में जो है ना थोड़ा अपना वक्त गुजारती थी, पौधों को पानी देना, उनकी खिदमत करना। So what this is part of a watering system we haven't used in a bunch of years. We're going to use it this year. So this tubing has a bunch of little holes in it, and we just sort of staple it down to the top of the ground, and then we hook it up to a manifold with a bunch of different water taps. We turn it on, we walk away, and it drips water out the ribbons and waters everything for us. Thank you. अभी मैं स्विस चार्ट को पानी दे रही हूँ, और जैसे हमारे यहाँ लेटस उगाया जाता है तो ये भी उसी कैटेगरी में आता है, सलाद की कैटेगरी में। और यहाँ के कनाडा के मौसम के हिसाब से बहुत अच्छा उगता है, और लो कैलोरी जो लोग अपना वेट लूज़ करना चाहते हैं, दिस इज़ सो गुड। और इसमें मैग्नीशियम, पोटासियम और इस तरह के बहुत सारे जो है ना मिनरल्स, उनकी बहुत अच्छी क्वांटिटी होती है, विटामिन्स होते हैं। सो इसको अपनी डाइट का हिस्सा बनाइए। मेरी पाकिस्तान में भी मैंने सुना है कि अपनी दोस्त से सुना है कि लाहौर में बाज़ी जगहों पे इसको उगाने की एफर्ट हुई है जो कि कामयाब हुई है। तो अपने घर में सब्जियां उगाइए और हैप्पी हेल्थी लाइफ गुजारिए। अभी जो है ना मैं आपको हूप हाउस में दिखाती हूँ जहाँ पे इंडोर प्लांट्स लगे हुए हैं, और आप मेरे पीछे भी गार्डन देख सकते हैं कि ये सब इधर टमेटोज़ लगे हुए हैं, और इस सारा ग्रीन हाउस के अंदर है, और मुख्तलिफ वैराइटीज़ के लगे हुए हैं। देख सकते हैं बहुत हैप्पी प्लांट्स लग रहे हैं, ये वेरी प्रोटेक्टेड। और उधर किसी चीज़ की बेल, खीरे की बेल है शायद। सो ये इधर हैं टमेटोज़, और इस साइड पे सारी मिर्चें लगी हुई हैं, और बीच में खीरे की बेल भी लगी हुई है। और ऊपर आप ये देख रहे हैं सारा सेटअप हुआ है, धागे वाला बने हुए कि अगर वो मटर उगाने हो या कोई भी वाइन वाली चीज़ें हो। और बाहर भी कुछ सब्जियां लगी हुई हैं। इस साइड पे इधर स्विस चार्ट लगी हुई है। सो इसकी फ़ायदों के बारे में मैंने आपको अभी बताया था। सो दिस इज़ बहुत ही खूबसूरत, ये देखिए। शाहिदा बताइए इस मौजू पे, गार्डनिंग के बारे में कुछ बताइए। गार्डनिंग के बारे में मैं क्या कहूँ, सिर्फ ये बोलूँगी कि आज तक हर मौजू पे लिखा गया, बोला गया, अप्रिशिएट किया गया, लेकिन क्यों नहीं औरतों की गार्डनिंग स्किल्स को हमारे मीडिया ने कभी रेज़ अप किया एक बड़े पैमाने पर। हाउ अ वुमन कैन डू हार्ड वर्क, और हमारे मुल्क में हमारी हिस्ट्री में करती आई हैं, लेकिन आई नेवर heard anything in any drama, any movie, even a novel, you can say, in newspapers, never nobody talked about the women's skills of gardening and how they can change the world. मेरा इस मौजू पर ख्याल ये है कि हमारे देहात की औरत पास्ट में भी बहुत फार्म में काम करती रही है, और अभी भी बहुत करती है। लेकिन हमारी जो मॉडर्न सिटी ड्वेलर्स हैं, जो है ना शहर के लोग, उन्होंने गार्डनिंग को जैसे छोड़ दिया, एज़ इफ़ कि गार्डनिंग सिर्फ बस ये कि खूबसूरत सा लॉन हो, एक माली हो, फूल उगे हुए हों,
वो भी गार्डन है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो एक्चुअल जो एग्रीकल्चरल गार्डनिंग है ना, उसका ट्रेंड हमें बढ़ाने की ज़रूरत है, ताकि हमारी जो सिटी ड्वेलर्स हैं, शहर के जो लोग हैं, उनको इस चीज़ का शौक़ पैदा हो। और हमारे मुल्क का इतना अच्छा एनवायरनमेंट है, इतना अच्छा अपनी क्लाइमेट है कि आप कुछ भी उगा सकते हैं, आप डब्बों के अंदर उगा सकते हैं, आप किसी चीज़ के अंदर भी कुछ भी उगा सकते हैं, क्योंकि मौसम इतना अच्छा है। यहाँ पे मौसम इतना मतलब अच्छा है भी नहीं, हमारे पास सिर्फ 2 महीने होते हैं सही गर्मी के, और उसके बावजूद आप मेरे पीछे बाउंड्री देखिए कि कितना कुछ उगाया गया है। और अभी आपको जब अराउंड सारा दिखाएंगे तो आपको पता चलेगा कि वाकई कितनी, और ये मोस्टली तकरीबन मेरा ख्याल है 80 to 90% ये औरतों की मेहनत है और सब वॉलंटियर वर्क है। ये सारी लहसुन की फसल है, और उसके पीछे जो है टमाटर आपको नज़र आ रहे होंगे, सब डिफरेंट काइंड्स ऑफ लहसुन, इस साइड पे भी और इधर भी। और पीछे आपको यूनिवर्सिटी का एरिया नज़र आ रहा है, ये सारा यूनिवर्सिटी का एग्रीकल्चरल एरिया है। और ये ब्लैक करंट्स लगे हुए हैं, और ये डिल उगी हुई है, और डिल यहाँ पे पिकल्स वगैरह बनाने में बहुत अच्छी काम आती है। और साइड पे आपको कुछ और हर्ब्स, बेसल वो नज़र आ रहा होगा, और पेपर्स लगे हुए हैं, और उधर रास्पबेरी है। अभी ज़ाहिर हर चीज़ की फसल उतनी अच्छी तो नहीं हुई है कि आपको सारा दिखाया जा सके, लेकिन वो रोज़ आपको बीन्स भी नज़र आ रही होंगी। कि अभी मैं आपको फील्ड 1 से फील्ड 2 की तरफ लेके जा रही हूँ, कि जहाँ पे कुछ और वॉलंटियर्स जो हैं वो लोग काम कर रहे हैं, और आप मेरे स्किन को टैन होता है वो देख सकते हैं, क्योंकि धूप की शिद्दत इतनी है। और जब बंदा इतनी जल्दी में आता है तो अपना जो ना गिम्बल भी उठाना भूल जाता है, वरना आपको ये वाइब्रेशन ना नज़र आती जो कि मेरे चलने से आपको फ़ील हो रही है। पर एनीवे, लेट्स गो टू फील्ड 2। फील्ड 2 है, यहाँ पे आप वॉलंटियर्स को देख सकते हैं कि जो काम कर रहे हैं। लेटस उग रहा है, वहाँ पे वॉलंटियर सारी वीडिंग कर रही है, एक वॉलंटियर वाटरिंग कर रहा है, और एक वॉलंटियर जो है वो भी वाटरिंग कर रही है, एक यहाँ पे मोइंग कर रहा है। तो ये सारा देखें तो बहुत खुशी होती है। ज़मीन में से खुराक उगाना जो है ना, एक बहुत ही सैटिस्फाइंग थेरेप्यूटिक काम है। ये देखो कहाँ है? ओह माय गॉड, देखो उसका बेरीज। It looks like the berries that we are picking. ये देखिए, ये berries। ये आप खींच लो, मैं आपको दिखाती हूँ। इस वीडियो के लिए ख़ास शुक्रिया मेरी दोस्त शाहिदा का और उन तमाम वॉलंटियर्स का जो एग्रीकल्चरल फार्म पर काम करते थे। एट द एंड ये सनफ्लावर्स के हैप्पी फेसेस, इनको एंजॉय कीजिए, अपना ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम।